सो हेलो मेरे सी टेक्नीशियन भाइयों, आप सभी लोग देख सकते हैं मैं आया था एक चिलर प्लांट करने। इसमें भैया का कहना था कि ये चलते चलते हो गया बंद, तो मैं अपना पेचकस निकाल के फटाफट से लग देता हूँ इसको खोलने पर पता चलता है कि इसकी रिले हो चुकी है बिल्कुल ख़राब। तो मैं फटाफट से मार्केट जाकर नई रिले लाकर इसको कर देता हूँ रिप्लेस, और इसके पेच को बिल्कुल वैसे ही टाइट कर देता हूँ जहाँ पे जी फिट होती है। फिट होने के बाद में मैं इसको करता हूँ और होने के बाद में अल्हम्दुलिल्लाह से आउटडोर तो स्टार्ट हो गया है और मैं फटाफट से करने लग जाता हूँ इसको चेक करने पर मैंने अंदर देखा जाके, तो अंदर भी फर्स्ट क्लास चल रहा था, आउटडोर भी चल रहा था, कंप्रेसर भी इसी के साथ मैं कर लेता हूँ इसकी रिटर्न भी चेक। रिटर्न भी अल्हम्दुलिल्लाह